अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल है। होपफुली आप सारे खैर वाफियत से होंगे। मैं आपके पास हाजिर हुआ हूँ। आजकल का जो मौसम है जो बहुत ज़्यादा तंग कर रहा है लोगों को, उसके बारे में एक वीडियो मैंने कहा कि मैं बनाऊँ और आपके पास लेके आऊँ। जो हब्स वाला मौसम है, ये यूजुअली हर साल आता है, लेकिन क्लाइमेट चेंज की वजह से जो पाकिस्तान है वो बहुत ज़्यादा पिछले कुछ दहाइयों से बहुत ज़्यादा प्रेशर में है, और हमारे पास जितनी तब्दीलियाँ आ रही हैं मौसम में वो सबसे ज़्यादा कड़ी होती जा रही हैं एज़ कम्पेयर टू सारी दुनिया के। तो बाकी पूरी दुनिया में भी फ़र्क आ रहा है, लेकिन पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ा। तो हमारे हब्स का जो मौसम होते थे, सीज़न होते थे, वो उसी तरह है, लेकिन उनमें बहुत ज़्यादा शिद्दत आ गई हुई। जिस तरह आजकल चल रहा है, हल्की फुल्की बारिश होती है, उसके बाद धूप निकलने के बाद हब्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसमें दो चीज़ों का एहतियात बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एक तो ये है कि ये बारिशों वाला मौसम है, और हब्स गर्मी और ख़ास तौर पे जो बिजली के बिल आ रहे हैं उनकी वजह से लोग तंग आके बाहर सो रहे हैं। अब बाहर सोना, बाहर ज़्यादा बैठना, ज़ाहिर बात है उनकी पेइंग कैपेसिटी नहीं है कि लोग पंखे बिजली चला सकें, एसी चला सकें। सो उनकी मजबूरी है। लेकिन मच्छरों का भी यही सीज़न है, और याद रखें कि जब मच्छरों का यही सीज़न होगा और पानी बाहर खड़ा रहेगा और बारिश के सारे पानी की निकासी आप नहीं कर पाएंगे, तो बहुत ज़्यादा चांसेस हैं मलेरिया के, डेंगू के दोबारा वबा फैलने के। सो अभी होपफुली इंशाल्लाह बेहतरी आएगी, लेकिन क्योंकि अभी ये सीज़न शुरू होने वाला है और बारिशें शुरू हो गई हैं, और फिर अल्लाह माफ़ करे कि जिस तरह की बारिशें हो रही हैं कहीं सैलाब का खदशा ना आए, तो इसको प्लीज़ जो हिफाजती अपने इक़दाम थे, जिस तरह नेट का यूज़ करना है, सोने से पहले मॉस्पेल या इस तरह की कोई मच्छर रिपेलेंट स्प्रेज वगैरह करने हैं, उनको ज़रूर अपनाएं। दूसरी चीज़ जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ज़रूरी है, वो ये है कि क्योंकि हब्स का सीज़न है तो लोग पानी बहुत कम पीते हैं इस सीज़न में, जबकि पानी की जो मिकदार है उसको बहुत ज़्यादा करना चाहिए। और इसको सिंपल पानी ना पिए, बल्कि थोड़ा सा मैं आपको एडवाइस करूँगा, हल्की सी चीनी, नमक और थोड़ा सा नींबू अंदर मिक्स करके जिस तरह शिकंजबीन बनती है वो वाला सोल्यूशन बना के पिए। उससे आपके इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस भी नहीं होगा, पट्टों का खिंचाव तनाव नहीं रहेगा, पानी की कमी भी नहीं होगी, आपके अंदर कमज़ोरी महसूस नहीं होगी, और जो नींबू है वो थोड़ा सा टेस्ट भी आपको देगा। सो ये वाला रखें। बेशक आप बाहर जाने लगे हैं, बोतल में बनवा के घर से लेके जाएं और इस पानी को ठंडा रख के पिएँ। ये सबसे बेहतर होगा आपकी हाइड्रेशन मेंटेन करने के लिए। सो दो चीज़ों का ख्याल रखें, एक मच्छरों से बिल्कुल बचाव रखें ताकि डेंगू और मलेरिया से आप बच सकें, और दूसरा जो है वो अपने आप को पानी की कमी ना होने दें। ये दोनों इस चीज़ों में बहुत ज़्यादा है। बाकी शेड्स का इस्तेमाल करें, ठंडे मौसम में रहने की कोशिश करें, इनडोर्स में रहने की कोशिश करें, जितनी भी प्रिकॉशंस हैं वो सारी करें। इंशाल्लाह आप बेहतर रहेंगे। होपफुली आपके पास मैं फिर किसी दिन नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ।